हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल कुक विद पूजा में। और आज हम बनाने जा रहे हैं भरवा करेले, जिसके लिए हमें चाहिए प्याज, हल्दी, अमिया जो कि हमने पीस लिया है, हरी मिर्च, नमक, मिर्च और करेले जिसको हमने काट करके खोखला कर लिया है। उसके बाद हमने नमक लगा के सुखाने को रख दिया था। और ये है सौंफ धनिया जिसको हमने थोड़ा सा रोस्ट करके पीस लिया है। और करेलों को अब हम उबालेंगे। सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी लेंगे और इसमें थोड़ा नमक डालेंगे और इसके बाद हम इसमें करेले डालेंगे। आप चाहे तो कुकर वगैरह में भी उबाल सकते हैं। हम इसको पूरी तरीके से नहीं गलाएंगे, बस आधा ही गलाएंगे क्योंकि बाकी ये मसाले के साथ गल जाएंगे बाद में ही। जब तक हमारे करेले उबल रहे हैं तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हम ऑयल को गर्म करेंगे, उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। हमारा ऑयल गर्म होने ही वाला है। ये देखिए करेले भी उबलना शुरू हो गए हैं और ऑयल भी हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। आधा किलो करेले हैं हमारे और 300 ग्राम के लगभग प्याज है। आप चाहें तो और ज़्यादा भी प्याज डाल सकते हैं। प्याज को हम अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए हमारी प्याज जो है भून गई है। हमें इतनी ही भूननी है, बस ज़्यादा गोल्डन नहीं करनी है। अब हम इसमें सौंफ धनिया का जो हमने पीस के रखा था उसको डालेंगे। इसके बाद हम इसमें हल्दी डालेंगे। आप चाहें तो घोल बना के भी डाल सकते हैं, हल्दी, मिर्च, धनिया और इन सब चीज़ का। हल्दी धनिया जो है इसमें भुन गया है थोड़ा थोड़ा। अब हम इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें अमिया डालेंगे जो कि हमने पीस के रखी हुई है। आप चाहे तो अमिया काट कर भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। अब नमक डालेंगे। अब इसमें हम पिसी मिर्च डालेंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। अब हम इन सब चीज़ों को 5 मिनट तक ऐसे ही भूनने देंगे। जब तक ये मसाला भुन रहा है तब तक हम एक बार करेलों को चेक करेंगे वो उबल गए हैं या नहीं। ये देखिए करेले उबल चुके हैं। हमें जितने उबालने थे उतने उबल चुके हैं। अब हम इसलिए गैस को ऑफ कर देंगे और इनको निकाल लेंगे। करेले निकालने के बाद इस पानी को हम फेंक देंगे क्योंकि ये पानी एकदम कड़वा हो गया होगा। ये देखिए करेलों को हमने निकाल लिया है। अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमारा मसाला जो है अच्छे से भुन गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। हमारे करेले भी ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसमें मसाला भरेंगे। करेले को हम इस तरीके से भरेंगे ठंडे करने के बाद। देखिए ऐसे करके ये देखिए इस तरीके से हम इसको भर लेंगे और इसी तरीके से हम सारे भर लेंगे।
ये देखिए सारे करेले हमने भर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। जिस कढ़ाई में हमने करेलों का मसाला बनाया था उसमें भी हम ऑयल गरम करेंगे और एक एक करके सारे करेलों को इसमें रख देंगे। ये देखिए हमने सारे करेलों को इस तरीके से रख दिया है। अब हम इसको ढक देंगे और 5 मिनट के लिए रख देंगे और बाकी हम बीच बीच इसे देखते रहेंगे जो कि ये जले ना नीचे से। ये देखिए हमारे करेले जो है बन गए हैं। अब हम इनकी प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए करेले हमारे रेडी हो गए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।